हम सुनते हैं सिर्फ अपनी जिद की। जिद्दी हूं मैं। जिद है मेरा फितूर, जिद है मेरा गुरूर, जिद है मेरी जुर्रत। हमारा था चार्जिंग सेक्शन और चार्जिंग सेक्शन के हमारे साथ स्टूडेंट है, थोड़ा अपना इंट्रो दो। Hi everyone, my name is Suhail Tanbir, I am from Bihar. Today I have learned about charging section. Today I am going to say from where the points are regulated and when to connect. So I am going to say about BQ section because it is easy to process and all the points are connected to regulate, but you can say properly. So I am going to say about BQ. First of all, our connector, which is charger connector, is positive point, which is known as V-bus, is connected directly to point 1. This, by the way, this connector is 24 connectors there. So I am going to connect by 1, which is connected directly to V-bus, positive point. Second point is center OVP. OVP, yes. And the center part is OVP, which is purifying by V-bus, then going to point 1. Second, 1 and 24, which is connected. Yeah. And second point is known as PS, which is connected to 10K resistor and buying through and coming to point 11. There is also a capacitor 10K and this is NTC. No, and third point is PG, 0.7 to 1.8 is the value, the voltage is direct current to PM. And third, fourth point and state SCL, state is connected to PM. And fifth point, 1.8 volt SCL, SDA, INTC is connected to CPU. And then pull-up resistor. Pull-up resistor 2.2K and the CPU connector connected to this 2.2K resistor and 2.2K resistor and 2.2K resistor, which is connected 10K. And seventh line is connected to CPU. And 8 is NC and 9 is, which is known as, they also connected to 10K resistor, and this one is, you don't have the 10K resistor, it changed to fake charge. And 10th also NC and 11th is connected directly to 22 and 22, it's connected. 12 number is MTK, is network working, is if you don't understand, then not working, network is PK. 23 and 24 is BWAT line, which is 4.2 voltage. 15 and 16 is also connected to 19, 20 and 21 with best. Hi everyone, my name is Suhail Tanbir, I am from Bihar. Today I have learned about charging section. Today I am going to explain you the full board. BQ IC is, we have 24 pin in BQ IC. I am going to explain the point by point which, from where it will come. First point is coming from plus point of connector, charging connector, and we have, which is known as V-bus, which came from coming by through BP OVP, is from high volt. Second point is PS line, which is going to change the resistor by 5 volt and coming to 11th line, which is known as 11th and 22. In this also you have 10K resistor and 1 NTC. And third line is PG line, which is 0.7 to 1.8 resistor is coming to PM. And fourth line is state line, which is coming to PM also. And fifth line, SCL line, is coming to CPU by PM, by which we have registered 2.2K pull-up register. And fifth line also, sixth line, SD line, which is also 1.8 volt and coming from CPU, which also have pull-up register of 2.2K. And seventh line is INT line, which also have 1.8 volt coming from CPU, and it also have 10K register of pull-up register. And eighth line is NTC, ninth line is, which if you don't have this 10K resistor, then it will show safe charge. And 10th line is NC. And I have said you about 11th line. And 12th line is, if you basically don't have this on every phone, if you don't have this, then it will take not working of charging issues. And 13, 14, we have bait out, which have 4.2 voltage. 16 and 15 are connected to this 28, 29. And 17 and 18 are ground. 19th line is DCO line, which you can measure by DSO, which also have 1 ohm of
buck coil, which is known as BPH, and 20 lines is SW, and 21 is base DST. And 22. So 15 and 16 pin also your VPH pin. VPH. Yes. 15 and 16 is connected to VPH pin, and 22 is the region line. And 21 pin, is, which is 21 pin? Is connected to 20 by a capacitor. And 22 coming from voltage 4 volt and? Who is going from 4 to 8 volt. 4 to 8 from volt. 4 and one side 4 volt and one side 8 volt. 8 volt. Okay, good. And 23, we have this grid line, MID. It's connected to ground by capacitor. And I've said about 24 and 1. So how much you feel? It's very good, and I have learned about Dev sir very much. Okay, kya bolenge Dev sir ke liye aap? Thanks to you sir for so much of knowledge. Ek baar clapping kar do bhai iske liye. Would you be waiting?
देख सकते हैं। तो इस लेवल को कौन कौन अप्रूव कर सकता है? आप सब कर सकते हैं कि नहीं कर सकते? चलिए ठीक है, एक बार क्लैपिंग कर दो भाई इनके लिए। एक एक पिन को डिफाइंड किया है कि नहीं किया सर? अगर मैं तुमसे पूछूं कि अगर चार्जिंग की पहली 5 पिन बता दो तो आप बता सकते हो? सर बता सकते जी, बताइए। आपकी अगर कोडिंग है, अगर चार्जिंग की पहली कोडिंग है, जैसे 1 और 24 आपका वी बस है, तो 2 नंबर क्या है आपका? पावर सिलेक्ट। पावर सिलेक्ट। और 3 नंबर क्या है आपका? है पीजी। पीजी है, पावर बुड है। और 4 नंबर क्या है आपका? इंडिकेटर का है, स्टेट है इंडिकेटर का। और 5 नंबर क्या है सर? वो एसडी है, एससीएल। उसके बाद आईएन सर, सीपीयू से आती है। सीपीयू से आती है। और बीच में क्या मिलेगा हमको? एक रजिस्टर। क्या वैल्यू का मिलेगा रजिस्टर? 10K का, या फिर 2.2K का। तो ये नॉलेज होता है, ये पढ़ाई होती है। तो मैं और स्टूडेंट है मेरे साथ, जी नाम बताइए अपना। सर मेरा नाम अजय प्रजापति है, मैं देवास से हूँ सर। अजय कहाँ से हो? देवास से। देवास से हो तो अजय, आज क्या क्लास थी आज हमारी? चार्जिंग सेक्शन की। चार्जिंग सेक्शन की क्लास थी हमारी। तो चार्जिंग की क्लास इन्होंने की है, जो पीछे साइड हटना सर। बिल्कुल इन्होंने दी सर, देव सर ने। देव सर ने, अगर इसकी जगह अगर कोई दूसरा अगर आपको चार्जिंग की क्लास देता तो? सर इतना एंडलेस तक नहीं समझा पाते कोई सर। समझा पाता क्या? नहीं सर, कोई नहीं समझा पाता, पॉसिबल नहीं। तो चलिए, हमने सीपीयू वाइज पढ़ा कि मोबाइल के मॉडल के वाइज पढ़ा? सर सीपीयू वाइज पढ़ा। सीपीयू वाइज पढ़ा। तो चलिए ठीक है, थोड़ा बताइए आप, आज आपको अगर एक चार्जिंग आईसी को टेस्ट करना है, स्कीमेटिक डायग्राम आपके हाथ में है, चार्जिंग का फॉल्ट है, किन पिनों पे क्या क्या चेक करोगे, थोड़ा सा बता सकते हो आप? बिल्कुल सर। चलिए तो शुरुआत करते हैं कि एक अगर आपके हाथ में 24 वोल्ट की आईसी है, या रेगुलर कोई सा भी पीएमआई का सर्किट है, पीएमएल का सर्किट है, 63P का सर्किट है, या डेडिकेटेड चार्जिंग की आईसी लगी है, तो आप कैसा टेस्ट करोगे उसको? सर फर्स्ट टाइम हम वी बस से वोल्टेज देखेंगे, 5 वोल्ट कहाँ पे जा रहा है, ठीक है। उसके पॉइंट होंगे सर, पहला पॉइंट रहेगा फर्स्ट और चॉइस पे वी वोल्ट, मतलब वी बस के इनपुट आएगा, ठीक है। कितने वोल्ट आएगा? इनपुट आएगा 5 वोल्ट सर। 5 वोल्ट। और ये कहाँ से आएगा सर? ये मतलब वी बस के ओवीपी, मतलब चार्जिंग इन करेंगे, उसके बाद सर ओवीपी आए, ओवीपी से फिर चार्जिंग आईसी पे जाएगा सर, ठीक है। तो उसके बाद फिर सेकेंड पॉइंट रहेगा सर पावर सिलेक्ट का। सर पावर सिलेक्ट का? जी सर। पावर सिलेक्ट का, ये सही बोल रहे हैं? यस सर। क्लियर, सही बोल रहे हैं? बिल्कुल सर। पावर सिलेक्ट का? यस सर। हाँ, फिर तीसरा पॉइंट रहेगा पावर गुड का सर। पावर गुड का? जी सर। पीजी पावर गुड, 3 नंबर सही है सर। तीसरा पॉइंट रहेगा फिर सर, उसके बाद चौथा पॉइंट रहेगा एससीएल का सर, सीपीएस आएगा सर, स्टेट का, स्टेट का रहेगा। एक्चुअली स्पिन का काम क्या होता है, थोड़ा बता सकते हैं सर? ये इंडिकेटर करने का काम वर्क रहता है, जैसे सेंसर रहता है ना सर, चार्जिंग मतलब लो हो जाता तो रेड कलर का इंडिकेटर आता है, और जैसे लॉग इन मतलब कनेक्ट रहता सर तो ब्लू कलर का, मतलब ब्लू या ग्रीन कलर का आता है सर। मैं थोड़ा सा आपको इंटरप्ट करना चाहूँगा, जो लाइनें आप बता रहे जी सर, आज की तारीख में इंडिया में टीचर भी नहीं बता सकते। जी बिल्कुल सर, समझ में आ रही बात? आज की तारीख में मुंह से बुक जबानी इंडिया का कोई टीचर नहीं बता सकता। बिल्कुल, आप अगर पूरा यहाँ पर डन करके बैठे हो तो क्या काबिलियत से टीचर ने आपको क्लास दी होगी? सर बहुत हाई लेवल से सर, अभी तक इतना डीपली नॉलेज नहीं था, आज जो सारे मतलब चार्जिंग सेक्शन से कितने फॉल्ट आते थे, कितने एरर। मैं गारंटी से बोल रहा हूँ, जो ये बता रहा है स्टूडेंट, जो यहाँ पर स्टूडेंट बता रहा है, ये नॉलेज टीचर को भी नहीं है सर। बिल्कुल सर, आज की तारीख में टीचर को भी नहीं है, किसी को भी सर। तो फिर सेकंड वन पिन हमारे, पांचवा नंबर आएगा एसडीएल, एससीएल का सर, एससीएल का आएगा, और सीपीयू आएगा, और 1.8 पावर्स आएगा सर, उसके बीच में 2.2 का रजिस्टर लगा रहेगा। वेरी गुड सर। उसके बाद सेकंड मतलब 6 नंबर का पॉइंट आएगा सर, एसडीए का आएगा, सीपीयू से जीआर आएगा सर, और 1.8 पावर्स आएगा सर, उसमें भी वो 2.2K का रजिस्टर लगा रहेगा सर। और थर्ड इंटरप्ट आएगा, मतलब सातवें नंबर का इंटरप्ट आएगा, उस पर सर मतलब 10K का रजिस्टर लगा रहेगा सर। उसके बाद जो पावर्स आएगी 1.0, मतलब सीपीएस जो मतलब जी आर आएगा, जो सीपीएस आएगा, जो मतलब वोल्टेज आएगा वो 1.8 वो पावर्स आएगा सर। उसके बाद एनसी पॉइंट रहेगा सर जी। उसके बाद फिर सर इनेबल सिग्नल, मतलब जैसे चार्जिंग इन करते हैं, हाँ सर, 9 नंबर की पिन है, जैसे चार्जिंग इन करेंगे, प्लग करेंगे तो डिस्प्ले शो हो जाएगा सर, जब तक माइनस में नहीं जाएगा वो कैपेसिटर रहेगा, वो मतलब 10K का रजिस्टर रहेगा, वो निकल जाएगा तो फिर चार्जिंग एरर आ जाएगा सर। फिर चार्जिंग लगाएंगे तो उसको मतलब पूरा ऑन नहीं होगा सेट, वही कंडीशन पर रहेगा सर। बराबर है। 100 ये आपको एक एक
लाइन, ठीक है आपने इतनी बताई, मैं आपको आगे भी पूछना चाहूंगा, पर आगे आप चाहो तो बता सकते हो मेरे को आगे सर, मतलब डिटेल वाइज ना पूरा मतलब एक एक नाम बता सकता हूँ सर। ठीक है, वेरी गुड, बताइए आप। सर हम पहुंच गए थे सर इनेबल सिग्नल तक, इनेबल सिग्नल 9 नंबर की पिन थी आपकी। जी सर, इनेबल के बाद एनसी आएगा, एनसी आएगा, 10 नंबर की पिन खाली रखी गई आपके लिए, फिर इंटरप्ट मतलब वो सर थर्मल सेंस का आएगा, ठीक है। क्या फॉल्ट बनेगा थोड़ा, फॉल्ट सर ये बनेगा कि टेम्परेचर एरर का आएगा सर, टेम्परेचर एरर का मतलब एनटीसी की पिन। हां सर एनटीसी की पिन, इसमें भी दो रजिस्टर रहेगा, लगेगा 2.5 वोल्टेज आएगा सर यहां पर, 2.5 वोल्टेज आएगा सर, अगर इसमें 3 वोल्टेज आता है, 3 आएगा सर, कॉमनली भी एरर आएगा सर, हाई टू मतलब हाई या लो, हाई के आएगा मतलब हाई का बनेगा सर वहाँ पर, बराबर बिल्कुल। उसके बाद फिर मतलब उसके बाद फिर एनसी आएगा सर, उसके बाद जो आपकी 12 नंबर की पिन, 12 नंबर की वो मतलब पावर, 12 नंबर की है जो पावर की, पावर की एमटी की, मतलब सर पावर की का सेंस आएगा यहाँ, मतलब पावर की का वर्क करेगा यहाँ से। फिर सर 13 से 14 नंबर का आएगा, तो बेट आउट का रहेगा सर, बेट आउट का रहेगा, और 13-14 तो बेट आउट का रहेगा, और 15-16 वीपीएच का रहेगा, वीपीएच का रहेगा, मिलेंगे हमको 4.2। ओके सर, उसके बाद ग्राउंड के रहेंगे 17 और 18 ग्राउंड का रहेगा, और 19 और 20 स्विचिंग एलएक्स का रहेगा। उसके बाद एक कैपेसिटर रहेगा सर, बूट कैप से बोलेगा सर, उसके एक साइड पर आएगा 4 वोल्टेज आएगा, एक साइड आएगा मतलब जो स्विचिंग साइड से रहेगा उस पर 4 आएगा, जो स्विचिंग से साइड इन आएगा सर तो 4 वोल्टेज हो जाएगा सर। उसके बाद सर रेंज की, रीजन की आएगी, रीजन की लाइन आएगी, उसके बाद मिड की आएगी सर, हाँ सर बिल्कुल। तो यार एक बार इनके लिए बहुत जोरदार अर्जुन आपकी यार चार्जिंग की क्लास कैसी रही? बहुत बढ़िया रही सर, बहुत सीखने को मिला सर आज। पहले तो कुछ भी नॉलेज नहीं थी हमें चार्जिंग साइकिल की, तब ऐसे पता चला कि जैसे पता है मतलब आईसी के बारे में सब पता चल गया हमें, कौन सी लाइन कहाँ से आती है, कौन सी पिन की जो 5 वोल्टेज आज कहाँ से आती है, सब पता चल गया सर। ठीक है, थैंक यू वेरी मच। मेरे साथ एक और स्टूडेंट है सर, मेरा नाम जितेंद्र है, मैं राजस्थान से हूँ सर जी। आज सुबह हमारी चार्जिंग की क्लास थी सर, इनके साथ देव सर के साथ। उसके बाद आपको जो चार्जिंग आईसी का जो चार्जिंग का आपको क्लास हुई है चार्जिंग, तो खाली कोई मॉडल वाइज हुई है? नहीं नहीं, सीपीयू बेस्ड पे हुई। नहीं सीपीयू बेस्ड पे हुई सर, सीपीयू बेस्ड पे बिल्कुल। अच्छा ये बताइए मेरे को कि ओवीपी आईसीओ को कौन बाईपास कर सकता है? हम सर सब कर सकते हैं। यस सर, अगर मैं आपसे पूछूं कि आपको 12 पिन का आपका सी टाइप चार्जर, जो यूएसबी सी टाइप का चार्जर होता है, उसकी पिन चार्जिंग सॉकेट होता है, उसकी पिनों को डिटेल बताओ तो कौन-कौन बता सकता है? सर सर सब बता सकते हैं। यस सर जी सर जी। तो ये बताइए कि हमने मॉडल वाइज पढ़ा या सीपीयू वाइज? सीपीयू वाइज पढ़ा, सीपीयू वाइज पढ़ा। हमारा कांसेप्ट शुरू से क्लियर है, पहले दिन से क्लियर है, हम मॉडल वाइज नहीं पढ़ेंगे। मॉडल वाइज नहीं, एक ही आईसी कम से कम 50-100 मॉडल लगती है, तो मॉडल वाइज नहीं, सीपीयू वाइज और आईसी वाइज पढ़ते हैं। तो फिर बताइए मेरे को प्रैक्टिकल क्लास में आके क्या क्या सब प्रैक्टिकल किया सर? ये ओबीपी आईसी कैसे बैक हो रही, इनपुट कैसे हो रहा है, उसके बाद चार्जिंग आईसी तक कितना पहुंच रहा है, इनपुट वीपीएस वोल्टेज जैसे 1 नंबर और 2 नंबर पिन पे आता है, उसके बाद स्विचिंग वाला है, उसके बाद ये सब लाइनें सब पड़ी जा रहा है, और सीपीयू से कौन कौन सी लाइन आ रही है, 1.8 आ रही है, SDSCL वगैरह। मैं थोड़ा सा आपको रोकना चाहूँगा, बीच में बता दो मेरे को, जो चार्जिंग आईसी पे चार्जिंग आईसी है हमारी, उसमें सीपीयू से आने वाली 3 लाइन का नाम बता दो। SDA जी, SCL और NTC इंटरप्ट वाली लाइन। अच्छा इसके ये सीधी आएगी कि बीच में कोई रजिस्टर लगा? नहीं रजिस्टर रहेगा सर। क्या वैल्यू का रहेगा? वो रहेगा 2.2। ठीक है, थैंक यू वेरी मच। थोड़ा आगे आइए, इधर दिल्ली आ जाइए। कौन है? आजी आजा आजा आजा। अरे इसको सबसे पहले चलिए। तो मेरे साथ एक और स्टूडेंट है, थोड़ा सा अपना नाम बता दीजिए। सर मेरा नाम सिंह है, मैं हमीरपुर जिले से हूँ, उत्तर प्रदेश से। तो ये बताइए आपकी चार्जिंग की क्लास आज देव सर के साथ थी, कैसी रही? अरे बहुत बढ़िया रही सर, चार्जिंग का पूरा एंडलेस सॉल्यूशन उन्होंने बताया, उन्होंने आईसी के बारे में बताया और आईसी आइडेंटिफिकेशन भी बताया, A to Z मोबाइलों की आइडेंटिफिकेशन बताई उन्होंने सर।
तो सर्किट के सारे कॉन्सेप्ट क्लियर है। हाँ, सर्किट में कब कितना वोल्टेज बनेगा, क्या बनेगा, कब बीएसओ का इस्तेमाल करना है, कब वोल्टेज का इस्तेमाल करना है, कब क्या करना है, तो ये बताइए आपको किस प्रकार का नॉलेज मिल रहा है हमको। सर देखो जीरो से ना देखो 101% चार्जिंग होके होके जाएगी, ये नहीं कि वापस जाएगा, वो चार्जिंग होके ही जाएगी सर। थैंक यू वेरी मच। क्या यार मेरे को क्या बिंगी हो रही है। अरे सर क्यों यार, इसको बुला सही, इसको बुला कादिर भैया इधर आओ यार। तो थोड़ा सा गाइस थोड़ी सी दिक्कत हो गई थी मेरे लाइव में, कुछ मोबाइल में एरर आ गया था उसके अंदर, उसके कारण वापस डबल से काट के वापस डबल से आना पड़ा। तो हमारा सिलसिला जारी रहेगा स्टूडेंट का रिव्यू, और टाइम देख सकते हो आप 11:30 बज रही है। तो बताइए मेरे को तो कैसी रही चार्जिंग की क्लास, और इनके साथ चार्जिंग की क्लास थी, और क्या लेवल का नॉलेज देव सर के साथ चार्जिंग की क्लास थी आज जी। बहुत हाई लेवल पर पढ़ा है चार्जिंग के पूरा एक ब्रीफली नॉलेज मिला। अच्छा मैं तुमसे ये पूछ लूँगा कि आपकी सीपीयू से आने वाली 3 लाइनों के बारे में बताओ, तो आप पता सर सर थोड़ा बताइए मेरे को। सीपीयू से आने वाली 3 सप्लाई का नाम SDL है, SCL है, SDL है, और INT लाइन है। अच्छा तो इसके बीच में सीधे लाइन सीपीयू से आएगी या कुछ माध्यम? इसमें तो रजिस्टर लगे रहते हैं 10K के, जो 1.8K सप्लाई लेके आते हैं पावर से, सीपीयू से सीखा है। वेरी मच। मेरे साथ एक और स्टूडेंट है, तो थोड़ा सा नाम बता दीजिए अपना। मेरा नाम यासीन खान है और मैं उज्जैन से हूँ। उज्जैन से हो यासीन खान, तो आपकी चार्जिंग की क्लास कैसी रही? आप चार्ज हुए कि नहीं चार्जिंग की क्लास? सर हो गए ना पूरे, हो गए चार्ज? यस सर, पूर्ण रूप से। यस सर। तो ये बताइए मेरे को कि आपको सारी कोडिंग पता है कि नहीं चार्जिंग की? सर पता है ना सारी। कब कितना किस पिन पे कितना वोल्टेज आएगा, किसका क्या काम है, ये मालूम है कि नहीं? यस सर मालूम। चलिए ठीक है, तो थोड़ा आते जाइए। कैसी रही आपकी चार्जिंग की क्लास जी? कैसी रही चार्जिंग की क्लास? एक एक चीज वोल्टेज के बारे में जानकारी है आपको? मैं सारी कोडिंग के बारे में, सारी पिनों के बारे में बता सकते हैं आप? बता सकते हैं, है ना। तो आप मेरे को ये बता दीजिए कि कोई भी जो आपकी चार्जिंग की है उसकी 5 पिन के नाम बता दीजिए मेरे को। सर एक तो वीबेस होती है, पावर सेलेक्ट, दूसरी मिड की लाइन, SCL, ओके, और SD, और INT जी। चलिए थैंक यू वेरी मच। मेरे साथ एक और स्टूडेंट है, मेरा नाम अब्दुल्ला अब्री जगरिया जी, हसन से हो। चार्जिंग का क्लास था, देव सर ने बहुत अच्छा से एकदम लो लेवल का सब कुछ अच्छा से समझाया, एक एक पार्ट को पूरा क्लियर कर दिया है। उसके बाद हम लोग प्रैक्टिकल किया, अभी जब प्रैक्टिकल 5-6 घंटा हो रहा है, प्रैक्टिकल पूरा प्रैक्टिकल किया है, तो आज बहुत अच्छा से समझाया आज चार्जिंग का क्लास में। तो आपको चार्जिंग के जो भी आपकी पीने होती है, तो आप कोडिंग होती है आपके दिमाग में है कि नहीं है? हाँ सर पूरा दिमाग में है। कोई 3 लाइन का नाम बता दो मेरे को। बीबस, ये आपके SCL, SDA, INT। वेरी गुड, चलिए ठीक है, आप पूरी बता दोगे मुझे मालूम है, पूरी पूछना नहीं है, इतना समय नहीं है जी। मेरा नाम आनंद ठाकुर सर, मैं सिवनी जिले का रहने वाला हूँ। ठीक है जी। तो कैसी रही आपकी क्लास चार्जिंग की? बहुत बढ़िया थी। नॉलेज किस लेवल का मिला? एंडलेस सॉल्यूशन सर, ऐसा नॉलेज आज तक मुझे कहीं नहीं मिला सर। आज तक कहीं नहीं मिला जी। तो अगर मैं आपसे अगर यूँ बोलूँ कि आप 5 कोडिंग बता दो मेरे को चार्जिंग की, तो आप बता सकते हैं? हाँ सर। इससे हमको मालूम पड़ेगा, हमारे स्टूडेंट का आने वाले चीज है जो हमको देख रहे हैं, हमको जो जज कर रहे हैं, उनको मालूम पड़ेगा कि क्या नॉलेज मिल रहा है इनको। हाँ सर। अगर ये रात के 11 बजे तक यहाँ बैठ रहे हैं, तो उनको नॉलेज मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है? बिल्कुल। तो आप मुझे 5 लाइन का नाम बता दीजिए चार्जिंग की कोडिंग के। ठीक है। चार्जिंग आईसी की कोई कोडिंग होती है, उसका 5 नाम बता दीजिए। ठीक है सर। तो जो सीपीयू से आने वाली होती है सप्लाई, उनका नाम है SCL, SDA और INT। हाँ। तीनों पे सर पुल अप रजिस्टर होते हैं जी, जिसमें SCL और SDA में 2.2K के पुल अप रजिस्टर होते हैं, और INT की लाइन पे 10K का पुल अप रजिस्टर होता है। और इसके बाद सर, ठीक है समझ गया। ठीक है। इसके बाद सर स्विचिंग के दो पॉइंट होते हैं सर जी। ठीक है। इसके बाद वहाँ से DC to DC सप्लाई से VBUS के 2 पॉइंट निकलते हैं, VBAT के 2 पॉइंट आउटपुट निकलते हैं सर, है ना। और NC के 2 पॉइंट होते हैं सर। मतलब पूरा नक्शा बना के बैठे हो? यस सर बिल्कुल, पूरा नक्शा बना के बैठे। यस सर, क्या बोलने में थोड़ा सा वो लग रहा है, लेकिन लिखने में पूरा आ जाता है ध्यान, पूरा आ जाता है। बिल्कुल सर। चलिए ठीक है, थैंक यू वेरी मच। सर मिस्टर, अभी तक कोई यूट्यूब में नहीं बताया हो? क्या नाम है आपका? संतोष। अभी आप क्या करने वाले हैं? सीपीयू निकल रहा हूँ। कौन सा फोन है ये? MI Y1 है जी। तो अभी आप इसका सीपीयू निकालने वाले हैं?
से।